ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਡੰਡੋਤ ਬੰਧਨ ਅਨੇਕ ਬਾਰ ਸਰਬ ਕਲਾ ਸਮਰਥ ਡੋਲਨ ਤੇਰਾ ਖੋ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਕਰ ਹੱਥ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਕੋਟਪ ਰਾਧ ਖੰਡਨ ਕੇ ਦਾਤੇ ਕੋਟ ਅਪਰਾਧ ਖੰਡਨ ਕੇ ਦਾਤੇ ਤੁਝ ਬਿਨ ਕੌਣ ਉਧਾਰੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਬਹੁ ਪਰਕਾਰੇ ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ
ਪਰ ਕਾਰੇ ਸਰਬ ਅਰਥ ਵਿਚਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਬਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਬਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਕੋਟੀ ਅਪਰਾਧ ਖੰਡਨ ਕੇ ਦਾਤੇ ਕੋਟੀ ਅਪਰਾਧ ਖੰਡਨ ਕੇ ਦਾਤੇ ਤੁਝ ਬਿਨ ਕੌਣ ਉਧਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸੰਗ ਪਰਮ ਦਤ ਪਾਈਏ ਸਾਤ ਸੰਗ ਸਾਤ ਸੰਗ ਪਰਮ ਦਤ ਪਾਈਏ ਸਾਤ ਸੰਗ ਪਰਮ ਦਤ ਪਾਈਏ ਮਾਇਆ ਦੱਚ ਬੰਧਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਕੋਟੀ ਅਪਰਾਧ ਖੰਡਨ ਕੇ ਦਾਤੇ ਕੋਟੀ ਅਪਰਾਧ ਖੰਡਨ ਕੇ ਦਾਤੇ ਤੁਝ ਬਿਨ ਕੌਣ ਉਧਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਸਵਾਮੀ ਸਰਨ ਪਰਿਓ ਦਰਬਾਰੇ ਚਰਨ ਕਮਲ ਸੰਗ ਪ੍ਰੀਤ ਮਾਨ ਲਾਗੀ ਚਰਨ ਕਮਲ ਸੰਗ ਚਰਨ ਕਮਲ
संग प्रीत मान लागी, चरण कमल संग हर जन मिले प्यारे स्वामी, शरण परियो दरबारे स्वामी, शरण परियो दरबारे। कोटि अपराध खंडन के दाते, कोटि अपराध तुझ बिन कौन उधारे स्वामी, शरण परियो दरबारे स्वामी, शरण परियो दरबारे। चप चप नानक आनंद करे हर जप जप, सगले रोग निवारे, सगले रोग निवारे स्वामी, शरण परियो दरबार, शरण परियो दरबारे। कोटि अपराध खंडन के दाते, कोटि अपराध कोटि अपराध खंडन ते, कोटि अपराध तुझ बिन कौन उधारे स्वामी, शरण परियो दरबारे स्वामी, शरण परियो शरण परियो दरबारे स्वामी, शरण परियो दरबारे। सतनाम वाहेगुरु, सतनाम वाहेगुरु, जुड़ जा वाहेगुरु, सतनाम वाहेगुरु, सतनाम
ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਧੰਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੁਨੋ ਬਿਨੰਤੀਆਂ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਸੁਨੋ ਬਿਨੰਤੀਆਂ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਸੁਨੋ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਰਾਮ ਸੁਨੋ ਬਿਨੰ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਕਿਰਪਾ ਸੁਨੋ ਬੇਨੰਤੀਆਂ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ
न मुराद भरे, कौन अपराध भरे, बोलो बोलो कौन अपराध भरे, वाहिगुरु जी कौन अपराध भरे, भी तेरे चेरे राम स्वामी मेरे राम। सुनो बेनन स्वामी मेरे राम, सुनो बेनंतियां स्वामी मेरे राम। दुख हरन कृपा करन मोहिन, दुख हरन कृपा करन मोहिन, कल कलेसा भंजना, कल कलेसा भंजना, दुख हरन, दुख हरन कृपा करन मोहिन, दुख हरन कृपा करन मोहिन, कल कलेस भंजना, कल कलेस भंजना, शरण तेरी रख लियो मेरी, शरण तेरी, शरण तेरी रख लियो मेरी, शरण तेरी, सर्व में निरंजना, सर्व में निरंजना, स्वामी मेरे राम, स्वामी मेरे राम, राम सुनो बिनंतियां स्वामी मेरे राम, सुनो बिनंतियां मेरे राम, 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 मेरे राम।
बोलो सुनो बेनंतिया स्वामी मेरे राम जप सुनो बेनंतिया ओ स्वामी मेरे राम सुनत बेखत संग सबके सुनत बेखत संग सबके सुनत बेखत सुनत बेखत संग सबके सुनत बेखत प्रभु नेरे घूते नेरे प्रभु नेरे घूते अरदास नानक सुन स्वामी अरदास नानक अरदास सुन स्वामी सुन स्वामी सुन स्वामी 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 अरदास नानक सुन स्वामी अरदास नानक अरदास नानक सुन स्वामी जब रख ले ओ घर के चेरे रख ले हो घर के चेरे स्वामी मेरे राम जप स्वामी मेरे राम सुनो बिनंतियां स्वामी मेरे बोलो जी बोलो सतनाम वाहेगुरु सतनाम वाहेगुरु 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 वाहेगुरु
ਹਰ ਜਪਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਹਰੇ ਜਪੋ ਸੁਆਮੀ ਮੇਰੇ ਕੋਟਪੁਰਾਤ ਭਰੇ ਸਵਾਮੀ ਕੋਟਪੁਰਾਤ ਭਰੇ ਕੋਟਪੁਰਾਤ ਭਰੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵੀ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਰਾਂ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਸੁਣੋ ਬੇਨੰਤੀਆਂ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਕਰੋ ਬੇਨਤੀ ਸਾਰੇ ਸੁਣੋ ਬੇਨੰਤੀਆਂ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ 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 ਸੁਣੋ ਬੇਨੰਤੀਆਂ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਸੁਣੋ ਬੇਨੰਤੀਆਂ ਸਵਾਮੀ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਜਿਸਕੇ ਸਿਰ ਉੱਪਰ ਤੂੰ ਸਵਾਮੀ ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ ਬੋਲ ਨ ਜਾਣੇ ਮਾਇਆ ਮਦ ਮਾਤਾ ਮਰਨਾ ਚੀਤ ਨ ਆਵੇ ਜਿਸਕੇ ਸਿਰ ਉੱਪਰ ਤੂੰ ਸਵਾਮੀ ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ ਬੋਲ ਨ ਜਾਣੇ ਮਾਇਆ ਮਦ ਮਾਤਾ ਮਰਨਾ ਚੀਤ ਨ ਜਿਸਕੇ ਸਿਰੇ
ਉੱਪਰ ਤੂੰ ਸਵਾਮੀ ਸਵਾਮੀ ਤੇਰੇ ਸੇਵਕ ਕੋ ਭੋ ਕਿਛ ਨਹੀਂ ਜਮ ਨਹੀਂ ਆਵੇ ਮੇਰੇ ਜਮ ਨਹੀਂ ਆਵੇ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਜਿਸਕੇ ਸਿਰ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਸਵਾਮੀ ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮਾਇ ਮਦ ਮਾਤਾ ਮਰਣਾ ਚੀਤ ਨਹਾਵੇ ਜਿਸਕੇ ਸਿਰ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਸਵਾਮੀ ਸਵਾਮੀ ਜੋ ਤੇਰੇ ਰੰਗ ਰਾਤੇ ਸਵਾਮੀ ਜੋ ਤੇਰੇ ਰੰਗ ਰਾਤੇ ਸਵਾਮੀ ਤਿਨਕਾ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁੱਖ ਨਾਸਾ ਤਿਨਕਾ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁੱਖ ਨਾਸਾ ਤੇਰੀ ਬਖਸ਼ ਨਾ ਮੇਟੇ ਕੋਈ ਸਤਿਗੁਰ ਕਾ ਦਿਲਾਸਾ ਸਤਿਗੁਰ
ਸਤਿਗੁਰ ਕਾ ਦਿਲਾਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਜਿਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮਾਇਆ ਮਦ ਮਾਤਾ ਮਰਨਾ ਜੀਤ ਨਾ ਆਵੇ ਇਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ ਸੁਆਮੀ ਸੁਖ ਫਲ ਪਾਇਨ ਆਠ ਬਹਿਰ ਆਰਾਧੇ ਆਠ ਬਹਿਰ ਆਰਾਧੇ ਸਰਨ ਤੇਰੇ ਭਰਵਾਸੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਪੰਚ ਦੁਸ਼ਟ ਲੈ ਸਾਥੇ ਦੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਜਿਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮਾਇਆ ਮਦ ਮਾਤਾ ਮਰਨਾ ਜੀਤ ਨਾ ਜਪ ਇਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ ਸੁਆਮੀ ਕਰਮ ਨ ਜਾਣਾ ਸਾਰ ਨ ਜਾਣਾ ਤੇਰੀ ਸਭ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ ਜਿਨ
ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ, ਬੋਲੋ ਜੀ ਬੋਲੋ। ਜਿਨ ਕਲ ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਜਿਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉੱਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ, ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ। ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮਾਇਆ ਮਦ ਮਾਤਾ, ਮਰਨਾ ਚੀਤ ਨਾ ਆਵੇ। ਜਿਸ ਕੇ ਸਿਰੇ ਉੱਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਬੋਲੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਆਏ, ਹਰੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, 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 ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧਿਆਨ ਕਿਛ ਕਰਮ ਨ ਜਾਣਾ, ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਾਰ ਨ ਜਾਣਾ ਤੇਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਸਭ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਬੋਲੋ। ਜਿਨ ਕਲ ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ, ਮੇਰੀ ਜਿਨ ਕਲ ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਜਿਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉੱਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ, ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ। ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮਾਇਆ ਮਦ ਮਾਤਾ, ਮਰਨਾ ਚੀਤ ਨਾ ਆਵੇ। ਜਿਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ, ਜਿਸ ਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸੁਆਮੀ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਪੰਕਤੀ ਗਾਓ।
ਕੋਈ ਰਸਨਾ ਖਾਲੀ ਨਾ ਰਹੇ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸਕਾ ਆਜ ਗਾਇਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸੁਣ ਲੇ, ਔਰ ਸਭ ਕੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਲਗਾ ਲੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲਣਾ, ਜਿਸਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸਵਾਮੀ, ਸੋ ਦੁੱਖ ਕੈਸਾ ਪਾਵੇ, ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮਾਇਆ ਮਧ ਮਾਤਾ, ਮਰਨਾ ਚੀਤ ਨਾ ਆਵੇ। ਜਿਸਕੇ ਸਿਰ ਉਪਰ ਤੂੰ ਸਵਾਮੀ, ਸਵਾਮੀ ਜੋ ਮਨ ਕਰਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ, ਨਿਮਰਤਾ ਸੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ, ਗੁਰੂ ਕੋ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸੌਂਪ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹੈਂ, ਉਨਕੀ ਅਰਦਾਸ ਕਭੀ ਵਿਅਰਥ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਬਿਰਥੀ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਈ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ, ਜਨ ਬਣ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੇ, ਇਸ ਭਾਵਨਾ ਸੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ। ਇੱਕ ਗਾਉ ਮੇ ਕਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਬਰਸਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਔੜ ਲੱਗ ਗਈ, ਸੂਕਾ ਪੜ ਗਿਆ। ਸਭ ਨੇ ਸਲਾਹ ਕੀ ਬਈ, ਸਭ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਫਲਾਣੇ ਦਿਨ ਫਲਾਣੇ ਚੌਂਕ ਪੇ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੋ, ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕੋ ਅਰਦਾਸ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਕਿਰਪਾ ਕਰ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਵੇ, ਮੀਂਹ ਪਵੇ, ਬਰਖਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਤਰਫ ਸੂਕਾ ਪੜ ਗਿਆ। ਜੋ ਦਿਨ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕੀਆ ਥਾ ਅਰਦਾਸ ਕਾ, ਸਭ ਚੱਲ ਪੜੇ। ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਬੱਚਾ, ਉਹ ਵੀ ਜਬ ਘਰ ਸੇ ਚਲਾ ਤੋ ਆਪਣੀ ਛਤਰੀ ਸਾਥ ਲੈ ਚਲਾ। ਸਭ ਮਖੌਲ ਕਰਨੇ ਲੱਗੇ, ਤੂੰ ਛਤਰੀ ਕਿਉਂ ਲੈ ਆਇਆ, ਦੇਖਤਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਤੂੰ ਸੂਕਾ ਪੜਾ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਨਹੀਂ, ਮੁਝੇ ਅਰਦਾਸ ਪੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ, ਜਬ ਅਰਦਾਸ ਹੋਗੀ ਨਾ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਵੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇਗਾ, ਕਹੀਂ ਮੈਂ ਵਾਪਸੀ ਪੇ ਗੀਲਾ ਨਾ ਹੋ ਜਾ। ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਮੈਂ ਇਸ ਬੱਚੇ ਕੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇਖ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਸੀ ਵਕਤ ਉਸੀ ਗਾਉਂ ਮੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਦੀ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੋ ਸ੍ਰੀ। ਜਬ ਵੀ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਾਸ ਆਓ ਭਾਵਨਾ ਸੇ। ਬਾਬਾ ਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਲੀਰਾਂ ਵਾਲੇ ਬੋਲਤੇ ਥੇ, ਜਿਤਨੀ ਭਾਵਨਾ ਕਾ ਬਰਤਨ ਲੈ ਕੇ, ਜਿਤਨੀ ਭਾਵਨਾ ਕੀ ਝੋਲੀ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕੇ ਪਾਸ ਆਓਗੇ, ਉਤਨੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਘਰ ਕੋ ਜਾਓਗੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੋ ਸ੍ਰੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਾਰੀ ਝੋਲੀ ਛੋਟੀ ਹੋ ਸਕਤੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਦਾਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਹੈ। ਲਾਲ ਜਵਾਹਰ ਭਰੇ ਭੰਡਾਰ, ਤੋਟ ਨਾ ਆਵੇ ਜਪ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸ਼ਬਦ ਪੀਵੇ ਜਨ ਕੋਏ, ਨਾਨਕ ਤਾਂ ਕੀ ਪਰਮ ਗਤ ਹੋਏ। ਕੋਈ ਚਾਹੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਪਰਮ ਗਤੀ ਹੋ ਜਾਏ,
तो वो गुरु के अमृत रूपी शब्द को, गुरु की बाणी को प्राणों से गाए, सुने, हृदय विच बसाए, साथ संगत आप नहीं तरेगा, उसकी कुलें तर जाएंगी। नाम जपने वाले की 21 कुल तर जाती हैं, 21 कुलें, साथ उसकी अपनी कुलें, साथ उसके सौरे की कुलें ससुराल वालों की, और साथ उसकी नानके की कुलें तर जाती हैं। प्यार से बोलो श्री। भावना से जपिया भगत प्रहलाद ने नाम, भावना से जपिया भगत ध्रुव जी ने नाम, आज गुरु ग्रंथ साहब में इन भक्तों का नाम दर्ज हो गया। कबीर जी रसना से बोलते हैं, राम जपो जी ऐसे ऐसे ध्रुव प्रहलाद जपियो हर जैसे। भाई तुम भी इस तरह नाम जपो जिमें जपिया ध्रुव ने और जिमें जपिया नाम प्रहलाद ने। पता है इनकी दो भक्तों की मिसाल छोटे भक्तों की क्यों दी गुरुजी ने? कबीर साहब की रचना से जब भी कोई बिल्डिंग बनाते हैं ना, पहले उसका मॉडल तैयार करते हैं, वो मॉडल लोगों को दिखाते हैं, बुकिंग शुरू हो जाती है। उच्चारण करो श्री। भाई हम ये चीजें लगाएंगे। गुरुदेव भी कहते हैं, आओ मैं तुम्हें नाम जपने के रास्ते पे पहले छोटे दो भक्तों का मॉडल दिखाऊं, ध्रुव भगत और प्रहलाद भगत। 5 वर्ष के थे ध्रुव भगत, पर अपनी माता जी के कहने पे नाम जपने चल पड़े। प्यार से बोलो श्री। महापुरुष कहा करते थे, ध्रुव अपनी माता का कहना मान के नाम जपने चल पड़ा, तू भी किसी का कहना मान लिया कर। किसी का कहना मानोगे तो गुरु के घर में आओगे ना। प्यार से बोलो श्री। किसी का कहना मानोगे तो पूरी आदतें छोड़ोगे ना। अब कई गुरुद्वारों के बाहर, मंदिरों के बाहर लिखा होता है, यहां शराब पी के आना मना है। भाई अंदर मना है तो बाहर भावे पी लगी। प्यार से बोलो श्री। भाई अंदर पी के आना मन है ते बाहर बैंक ढाल में घर जाके बोतल पी ली, नहीं। गुरु बोलता है ना अंदर आके पी ते ना बाहर जाके पी, ये पीना ही है तो परमेश्वर के नाम का रस पी। उच्चारण करो श्री। प्यार से बोलो श्री। फिर जपो श्री। भाई संगत में आके नहीं जपोगे कहाँ जपोगे? जपो श्री, जपो उनकी कमाई के सदके जिना जपिया श्री। प्रणवत नानक तिन की सरना जिन तू नाही विसरिया। तो आओ प्यार से एक शब्द की हाजरी हो, सब मिलके गाना, फिर उसके बाद समाप्ति है, सारे प्यार से जुड़ जाएं। ऐसे गुर को बल बल जाए, ऐसे गुर को बल बल जाए, आप मुकत मोए तारी। ऐसे गुर को बल बल जाइए, कृपा
बलबल जाइए। नारायण नरपति नमस्कार, नरपति नमस्कारे, ऐसे गुरु को बल बल जाइए। आप मुकद मोहितारे, आप मुकद मोए तारे। अरे जपो ऐसे गुरु को बल बल जाइए। गुण कहिए, कौन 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 गुण कहिए, अंत नहीं किछ पारे, लाख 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 गई कोरे, हो गए ऐसो विचारे, आप मुकद मोए तारे। ऐसे गुरु को बल बल जाइए। लाख लाख गई कोरे, लाख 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 गई कोरे, को है ऐसो बिचारे, को है ऐसो बिचारे, विषम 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 ही पई है,
ਗੁਲਾਲ ਰੰਗਾਰੇ ਲਾਲ ਗੁਲਾਲ ਰੰਗਾਰੇ ਆਪ ਮੁਕਤ ਆਪ ਮੁਕਤ ਆਪ ਮੁਕਤ ਮੋਏ ਤਾਰੇ ਬਲ ਬਲ ਜਾਈਏ ਬਲ ਬਲ ਜਾਈਏ ਬਲ ਬਲ ਜਾਈਏ ਬਲ ਬਲ ਜਾਈਏ ਬਿਸਮ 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 ਹੀ ਭਈ ਹੈ ਲਾਲ ਗੁਲਾਲ ਰੰਗਾਰੇ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸੰਤਨ ਰਸ ਆਈ ਹੈ ਜਿਉਂ ਚਾਖ ਗੁੰਗਾ ਮੁਸਕਾਰੇ ਜਿਉਂ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸੰਤਨ ਰਸ ਆਈ ਹੈ ਜਿਉ ਚਾਖ ਗੁੰਗਾ ਮੁਸਕਾਰੇ ਆਪ ਮੁਕਤ ਆਪ ਮੁਕਤ ਆਪ ਮੁਕਤ ਮੋਏ ਤਾਰੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਿਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਧੰਨਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ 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 ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਧੰਨਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਆਪ ਮੁਕਤ ਆਪ ਮੁਕਤ ਆਪ ਮੁਕਤ ਮੋਏ ਤਾਰੇ
से गुल को बल बल जाए, ऐसे गुल को बल बल जाए। सत संगत प्यार से बोलो सतनाम श्री वाहे। गुरु की कृपा हुई है आज ये सत्संग का समा, सतगुरु जी ने कृपा करके संतों की कृपा से हम सब संगत की झोली में डाला है। प्यार से बोलो श्री गुरु कृपा करे, गुरु के चरणों पे हमारा अकीदा विश्वास भरोसा श्रद्धा दिनों दिन बढ़ता चला जाए, ऐसी गुरु के आगे अरदास हो। प्यार से बोलो श्री, यही अरदास हो, सतगुरु तुम मेरे लिए जो कुछ करोगे अच्छा ही करोगे। बाबा जी बोलते थे अरदास में चार बातें गुरु को जरूर कहा करो, सतगुरु हम तेरियां दितियां दातों में से खाते हैं, तेरी दी हुई दातों में से हम पहनते हैं, जहां आप भेजते हो वहां जाते हैं, जहां आप रखते हो वहीं रहते हैं। प्यार से बोलो श्री, जो गुरु के घर में आके निमाणा हो जाता है ना, उस पे बड़ी बख्शिश होती है, पर जो अपने आप को यहां आके चतुर समझते हैं, गुरु समझता है ये मेरी नजर में मूर्ख है। प्यार से बोलो श्री, क्योंकि गुरु से कोई चतुर हो सकता है ज्यादा नहीं। मूर्ख में पांच अवगुण होते हैं, पहला अवगुण मूर्ख में होता है वो अपने आप, उसके अंदर बहुत अहंकार होता है कि मेरे जैसा कौन है, अहंकार भरा होता है, अहंकार जो है अंदर कठोरता, अहंकार अंदर बुरे विचार, अहंकार अंदर की पवित्रता को खत्म कर देता है। प्यार से बोलो श्री, तभी तो वाणी में गुरु ग्रंथ साहब में चाहे रावण चार वेदों का पंडित था, पर श्री गुरु ग्रंथ साहब में रावण को मूर्ख कहा है, मूर्ख रावण क्या ले गया। प्यार से बोलो श्री, क्योंकि अहंकार था, जहां राम जी को मत्था टेकना था वहां राम जी से मत्था लगा बैठा, चार वेदों का वक्ता था राम, इतना ज्ञानवान था, पर अहंकार ने सब कुछ नष्ट कर दिया। शिवजी और पार्वती जा रहे थे, महाराज जी वचन सुनाते थे, तो पार्वती ने कहा शिवजी को, महाराज सबका घर है, हमारा तो घर ही कोई नहीं, बस कैलाश पर्वत पे आप धूनी लगा के बैठे रहते हैं। प्यार से बोलो श्री, जितने बड़े आप हैं हमें घर भी ऐसा अच्छा बना दीजिए उतना। शिव जी हंस के कहने लगे, पार्वती छोड़,
इन घर के चक्रों पे हम अपना पर्वत पे ही कैलाश पे ठीक है। प्यार से बोलो श्री। पर चार हट बड़े मशहूर हैं, राज हट, बाल हट, जोगी हट और स्त्री हट। अब अड़ गई माता जी, कहने लगी मुझे तो मकान चाहिए। प्यार से बोलो श्री। और ऐसा वैसा भी नहीं, सबसे बढ़िया। कहने लगे चलो फिर बढ़िया चाहिए तो सोना, सोने की लंका, सोने का मकान बनाया। प्यार से बोलो श्री। शिव जी कहने लगे चलो आके अब रहे अंदर। बोला नहीं, पहले मुहूर्त तो करवा लें। मुहूर्त पे पाठ पूजा होवे, शुद्धता होवे कोई हो। तो सब पंडितों को बुलाया, उन पंडितों में रावण भी आया, शिव जी का भक्त था। कहने लगा महाराज ये तो सब पढ़ के सुनाएंगे ना वेद, मैं आपको मूजबानी सुनाऊंगा, मैं आपको मूजबानी सुनाऊंगा सारा पाठ। खुश हो गए, कहने लगे फिर जो कुछ मांगोगे देंगे हम। रावण चार वेदों का वक्ता था, ज्ञानवान था, चारे वेद मूजबानी सुना दिए। प्यार से बोलो श्री। बड़े खुश हुए शिव जी पार्वती, कहने लगे कुछ मांगो। तो रावण कहने लगा जी जो ये सोने का घर बनाया है मंदिर, ये सोने का ये मुझे ही दे दीजिए, ये सोने का सारा अपना साम्राज्य जो बनाया ना घर, ये मुझे दे दीजिए। तो पार्वती तो रोने लगी, कितनी मुश्किल से तो इनको राजी किया था, घर बनाया, तूने छल करके ले लिया। शिव जी हंसने लगे, बोली मैं रो रही हूं आप हंस रहे हैं। बोला शुक्र है सिर्फ सोने की लंका मांगी, साथ तुझे नहीं मांग लिया। तो वो जब अंत आया तो मूर्ख रावण क्या ले गया। वाणी कहती है 1 लाख पूत 1.25 लाख नाती ते रावण घर दिया ना बाती। पीछे कोई दीवा बट्टी वाला नहीं सी, इतना बड़ा परिवार साम्राज्य, पर अहंकार के कारण सब खत्म। तो मूर्ख के अंदर एक पहला अवगुण अहंकारी होता है, दूसरा अवगुण मूर्ख में वो सबसे फीका बोलता है। गुरु ग्रंथ साहब भी कहते हैं फीका मूर्ख आखिए पण ले सजा, जो फिक्का बोलता है ना वो मूर्ख है। प्यार से बोलो श्री। हर बात में सबसे फीका बोलना, कौड़ा बोलना, कोई गुरुद्वारे आ जावे तब उससे कौड़ा बोलना, कोई संगत में इधर उधर आ जावे उस तब उससे नाराज, नाराजगी वाले बोल बोल, अपने ओहदे का अहंकार होता है ना, तो फिर मनुख फीका बोलता है दूसरों से, क्योंकि अपने आप को बड़ा समझता है, बाकियों को छोटा समझता है। प्यार से बोलो श्री। तो दूसरा अवगुण मूर्ख में फीका बोलता है, तीसरा अवगुण होता है इसके अंदर हट होता है, हट। भाई जो बात हो ना मेरी मानी जाए, दूसरे सामने वाले की ना मानी जाए। प्यार से बोलो श्री। ये भी मूर्खता का तीसरा अवगुण। चौथा अवगुण सात संगत,
गुरुदेव भी वाणी में कहते हैं ना, हाँ सुखमनी की बारहवीं अष्टपदी पढ़ो ना, पहला श्लोक, जिसके अंतर राज अभिमान सो नरक मूर्ख सो नरक पाती होवत सोवान। जिसके अंतर राज अभिमान, जिसके अंदर अभिमान होगा कि मेरे पास कोई सीट है, सो नरक पाती हो सुवान। सुवान कहते हैं कुत्ते को। तो जिसको अहंकार हुआ राज का, मद का नशा आया किसी औधे का, गुरुदेव कहते हैं नरकों के अंदर जो गंदगी है ना, वो कुत्ता वो स्वान उधर से खाता है। प्यार से बोलो श्री। जो जाने में जो बनवंत, सो होवत विष्टा का जंत। जो समझे मैं बड़ा रूपवान हूं, बड़ा पैसे वाला हूं, मैं किसी को कुछ नहीं समझता, गुरुदेव कहते हैं आगे चल के कीड़ा बनेगा। वो कौन सा कीड़ा? कोई रेशम वाला कीड़ा नहीं, विष्टा का कीड़ा, गंदगी में पड़ा रहेगा। आपस को कर्मवंत कहावे, ये समझे भाई मैं तो बहुत बढ़िया कथा करता हूं, मैं तो बड़े पाठ करता हूं, मैं तो बड़ा सवेरे उठता हूं, अपने आप को कर्मवंत कहना, ये भी अहंकार आ जाता है। साहब कहते हैं आप उसको कर्मवंत कहावे, जन्म मरे बहु जोन प्रमावे। कई जन्म जूनियों में भटकेगा, मुक्ति नहीं होगी। प्यार से बोलो श्री। क्योंकि गुरु नानक के घर में निम्रता प्रधान है। धन भूम का जो करे गुमान, भाई मेरे पास बड़ी दौलत है, जमीनें जदादे हैं, मुझे किसी की परवाह नहीं। सैब तीन वचन करते हैं उसके लिए, सो मूर्ख अंधा अज्ञान। प्यार से बोलो श्री। पर सैब आखिरी पंक्तियों में कहते हैं, कर कृपा जिसके हृदय गरीबी वसावे, नानक इहां मुकत आगे सुख पावे। गुरु नानक के घर में गरीबी का मतलब नहीं भी पुराने कपड़े पहन लो फटे, नहीं, गुरुदेव कहते हैं अच्छे पहनो, अच्छा खाओ, अच्छी एजुकेशन लो, अच्छे सुख भोग भोगो, मकान अच्छा हो, गाड़ी अच्छी हो, सब कुछ आपके पास बढ़िया हो। कर कृपा जिसके हृदय गरीबी बसावे, इतना कुछ मिल जाए पर अरदास होवे मेरे सतगुरु, ये मेरी सियानप नहीं, ये तेरी कृपा साथ में। उच्चारण करो श्री। ये कली मेरी मेहनत नहीं, तेरी बख्शिश भी साथ में है। नानक इहां मुकत आगे सुख पा। देखो क्या कमाल की बात गुरु अर्जन देव जी कहते हैं, नानक इहां मुकत आगे सुख पावे। नहीं तो हर एक आदमी कहते हैं मैं यहां सुख पाऊं आगे मुकत हो जाऊं, पर गुरुदेव कहते हैं नानक इहां मुकत, इधर तो वो मुकत गए। क्योंकि जिनके पास नाम की दात है, मुक्ति है उनके पास, उनके पास तो सारे ही सुख हैं। प्यार से बोलो श्री। ए लोक सुखिए पर लोक सुखीले, नानक हर प्रभ आपे मिले। तो मूर्ख के पास पांच अवगुण, पहला अहंकारी होता है, दूसरा सबसे कड़वा बोलता है, तीजा हठी होता है अपनी बात मनानी, चौथा दृढ़ होता है, दृढ़ दृढ़ समझ गए ना,
भाई जो कह दिया बस वही ठीक है। और पांचवा, वो बड़े बड़े महापुरुषों के वचनों की भी परवाह नहीं करता। प्यार से बोलो श्री, उसको बोलो ना आज चलो सत्संग में। बोला बड़े सत्संग सुने हैं, क्योंकि अंदर अहंकार है, वो अपने आप को ही सबसे बड़ा समझता है, गुरु की बात सुनने को तैयार नहीं होता। प्यार से बोलो श्री, तो गुरु कृपा करे आज का सत्संग सुन के हमारे हृदय में कोई गुरु के वचन बस जाएं, कोई अंदर निम्रता का किनका आ जाए, तो आज का सत्संग किया सफल हो जाए। प्यार से बोलो श्री। तो शुक्रवार जबल अली गुरुद्वारे गुरु नानक दरबार, सवेरे और शाम दो सत्संग बाकी हैं, आप सब ने आना है। सवेरे भी तकरीबन 12 बजे के करीब होगा और शाम को 7 बजे शुक्रवार को, फिर वापस जाना है। फिर सतगुरु जी जब यहाँ भेजेंगे, रसना से आपके जोड़े छाड़ेंगे। बहुत ही प्यार है यहाँ की संगत के अंदर, बरदुबई गुरुद्वारा, बहुत ही प्यारे यहाँ के प्रबंधक वीर साहब और बासु सराफ जी, सारा ही परिवार, बाटिया जी, हरीश जी, गौरव जी, जीतू जी, सारे रचना परिवार, लखानी परिवार, गुरु कृपा करे सारी संगत को गुरु अपने चरणों से जोड़ के रखे। प्यार से बोलो श्री। तो हुक्म हुआ है 2 मिनट का ये शब्द, आप सब मिलके, किसी प्यार वाले ने 2 अक्षर लिखे हैं, शायद कोई किसी का लिखा हुआ अक्षर ही हमारे हृदय में बस जाए, तो गुरु के आगे ये अरदास ही है इन शब्दों में, इन अक्षरों में, कि मेरे सतगुरु जे तुसी ना फड़ दे बां, असा रुल जाना सी, सानू किते ना मिलदी थां, असा रुल जाना सी। 2-3 मिनट फिर समाप्त। जे तुसी ना फड़ दे बां, असा रुल जाना सी, सानू किते ना मिलदी थां, असा रुल जाना सी, असा रुल जाना सी। जे तुसी ना फड़ दे बां, असा रुल जाना सी, सानू किते ना मिलदी था, असा रुल जाना सी। ना हसती खेलती ये जिंदगानी होनी सी, इस जीवन की कुछ और कहानी होनी थी। जे चरनी न दे दे था, जे चरनी न दे दे था, असा रुल जाना सी, सानू किते ना मिलदी था, असा रुल जाना सी, असा रुल जाना सी, असा रुल जाना सी। Thank you.
ਐਸੀ ਅਸੀਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਪੱਤੀਆਂ ਵਾਂਗੂ ਨਾਲੇ ਰੁੱਲਦੇ ਸੀ, ਗੱਲ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਅੱਥਰੂ ਡੁੱਲਦੇ ਸੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਥਾਂ ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਸਤਿਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਏ, ਸਾਨੂੰ ਡਿੱਗੀਆਂ ਡੱਠੀਆਂ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਉਠਾਇਆ ਏ, ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਬਣ ਕੇ ਮਾਂ, ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਬਣ ਕੇ ਮਾਂ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਥਾਂ ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਨਾ ਹੱਸਦੀ ਖੇਲਦੀ ਏ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਹੋਣੀ ਸੀ। ਇਸ ਜੀਵਨ ਕੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕਹਾਣੀ ਹੋਣੀ ਥੀ, ਜੇ ਚਰਨੀ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਥਾਂ, ਜੇ ਚਰਨੀ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਥਾਂ ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਥਾਂ ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਫੜਦੇ ਬਾਂ ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਥਾਂ ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਅਸਾਂ ਰੁੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਈਏ, ਜਿਸ ਡਿੱਠੇ ਸਭ ਦੁੱਖ ਜਾਏ, ਜਿਸ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੀਏ, ਘਰ ਨੌ ਨਿਤ ਆਵੇਂ ਤਾਏ ਸਭ
ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਦਿਆਈ।